हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीतम कुमार, डिपोजिशन राइटर, बिहार सिविल कोड। आप सभी का अपने चैनल प्रीतम शॉर्ट एंड लर्निंग में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और बिहार सिविल कोड एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे होंगे, चाहे वो कोर्ट रीडर हो, स्टेनोग्राफर हो, प्यून हो, क्लर्क हो। फ्रेंड्स, मैं आज इस वीडियो में बात करूंगा जो कि लर्नेड कन्वेनर कम डिस्ट्रिक्ट जज पटना के द्वारा एक जो न्यू नोटिस जारी किया गया है वो स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग है, कोर्ट रीडर के स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग। तो इस नोटिस पे क्या पूरा डिटेल्स है, इस नोटिस को देखेंगे और इस पे चर्चा करेंगे फ्रेंड्स। तो इस वीडियो में बने रहिएगा। अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए, तरह बेल बटन को भी जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ताकि आपको जो है न्यू नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिल सके। बिहार सिविल कोड एग्जामिनेशन से रिलेटेड जो भी न्यू इन्फॉर्मेशन होगा मैं अपने चैनल पर पोस्ट कर रहा हूँ, ताकि आपको जो है न्यू नोटिफिकेशन, न्यू इन्फॉर्मेशन मिल सके और उस इन्फॉर्मेशन की हेल्प से आप अच्छी तरह से आप अपने एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, और बेल बटन को भी जरूर प्रेस कर लीजिए। फ्रेंड्स, आप जैसा कि जानते हैं कि 17 दिसंबर 2023 को बिहार सिविल कोर्ट के कोर्ट रीडर का एग्जामिनेशन, प्री एग्जामिनेशन लिया गया था और उसमें जो टोटल पोस्ट था 1194 पोस्ट के लिए फ्रेंड्स जो है 11,778 लड़के को क्वालिफाई किया गया था। उसके बाद जो है लर्नेड कन्वेनर कम डिस्ट्रिक्ट जज पटना के द्वारा फिर से मेंस एग्जामिनेशन लिया गया है कोर्ट रीडर का, और कोर्ट रीडर का अभी मेंस एग्जामिनेशन का रिजल्ट जो है प्रकाशित नहीं किया गया है लर्नेड कन्वेनर कम डिस्ट्रिक्ट जज पटना के द्वारा। और एक न्यू नोटिस जो है कोर्ट रीडर का स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग जो है आज जारी किया गया है फ्रेंड्स। तो आप इसी नोटिस पे बात करेंगे कि जो लर्नेड कन्वेनर कमेटी के द्वारा जो नोटिस जारी किया गया, आखिर इस नोटिस में क्या मेंशन किया गया है। नोटिस को आप ध्यान से पढ़ेंगे, एक बहुत बड़ी बात है इस नोटिस के पीछे। जो भी कैंडिडेट, बहुत सारे कैंडिडेट इस नोटिस को नहीं समझ पा रहे हैं, मुझे जैसा लगता है। तो मैं जहां तक जानता हूं मैं इस नोटिस के बारे में बताऊंगा कि ये नोटिस किस रिगार्डिंग है। नोटिस तो स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग है, लेकिन इसमें स्किल टेस्ट कब होगा, रिजल्ट आने के बाद होगा, क्या होगा, इसी पे चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम देखते हैं कि इस जो बिहार सिविल कोर्ट का जो कोर्ट रीडर का नोटिस जारी किया गया है कन्वेनर कमेटी के द्वारा, तो इस नोटिस में क्या है, चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यही वह नोटिस है जो कि पटना सिविल कोर्ट के द्वारा वहाँ के लर्नेड कन्वेनर कमेटी कम डिस्ट्रिक्ट जज पटना के द्वारा जो है जारी किया गया है। नोटिस डेटेड जो है 30 अप्रैल 2024 है। देखते हैं इस नोटिस में क्या मेंशन किया गया है फ्रेंड्स। इन व्यू ऑफ रेजुलेशन ऑफ द सेंट्रलाइज सिलेक्शन एंड अपॉइंटमेंट कमेटी डेटेड 27 अप्रैल 2024, 27 अप्रैल 2024 को लिए गए निर्णय में इसमें लिया गया है निर्णय, जिसमें लिखा है कि द स्किल टेस्ट ऑफ कैंडिडेट qualified in the written test held on 17 April 2024 in connection with appointment to the post of court reader cum deposition writer cum pursuant to the employment notice number 3/2022 will be held on 9th May 2024 and 10th May 2024 at Patna, subject to approval of the result of the written test by the competent authority. The candidates are advised to keeping visiting the website of the Civil Court Patna for details and any other updates. Friends, 27 अप्रैल को को लिए गए निर्णय के अनुसार जो स्किल टेस्ट लिया जाएगा फ्रेंड्स, जो रिटर्न टेस्ट हुआ है 17 मार्च 2024 को कोर्ट रीडर का, उसका जो है उसमें क्वालिफाइड कैंडिडेट का जो रिटर्न टेस्ट होगा वो 9th मई एंड 10th मई को पटना में लिया जाएगा फ्रेंड्स। इसलिए जो भी फ्रेंड्स जो है कैंडिडेट जो है कोर्ट रीडर का तैयारी कर रहे हैं वो अपना स्किल टेस्ट को मजबूत कर लें, क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम अब नहीं है फ्रेंड्स। 8 और 9 डेज का टाइम है। मैंने पहले भी बोला था कि रिजल्ट आने के बाद आपके पास टाइम बहुत ज़्यादा नहीं बचेगा, इसलिए आप पहले से प्रिपरेशन करके रखिए, क्योंकि स्किल टेस्ट आप चाहेंगे कि
विद इन 1 वीक जो है स्पीड कर ले, अच्छा कर ले स्किल टेस्ट की, तो ये संभव नहीं है फ्रेंड। तो मैंने पहले भी बोला था, पहले प्रीवियस की वीडियो में भी आप लोग को बताया था कि आप लोग रिजल्ट जल्द ही आएगा, लेकिन जो है आप जो है स्किल टेस्ट पर पूर्णतः ध्यान दीजिए, क्योंकि स्किल टेस्ट में टाइम ही लगता है। बहुत सारे फ्रेंड्स जो है स्किल अभी क्वालिफाइड करने के बाद, प्री एग्ज़ाम क्वालिफाइड करने के बाद जो है स्किल टेस्ट को जो है तैयारी करना शुरू किए हैं, तो ये बहुत गलत बात है फ्रेंड्स। जो भी स्टूडेंट जो है स्किल टेस्ट में क्वालिफाई करना चाहते हैं उनको पहले से तैयारी करके रखना पड़ेगा। मैंने पहले भी बोला था कि आप लोग को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। देखिए, लर्नेड कन्वेनर कमेटी के द्वारा जो है एक नोटिस जारी कर दिया गया स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग। अब जो 9th और 10th में है, जो पटना में होना है, उसके लिए आपको तैयारी करके रखना है। इसलिए अभी भी थोड़ा टाइम है। जो भी स्टूडेंट पहले से तैयारी कर चुके हैं, जो ये तैयारी में हैं स्किल टेस्ट के, उनके लिए बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। वो अपना थोड़ा रेगुलरिटी बढ़ा दे, शिफ्ट वाइज जो है स्किल टेस्ट का प्रैक्टिस करें। और इस कैसे बहुत ज़्यादा देर तक या शिफ्ट कैसे टाइपिंग स्पीड बढ़ाना, मैंने इसका एक वीडियो आप लोग के लिए डाला था फ्रेंड, तो उस वीडियो को आप जो है एक बार देख लेंगे और शिफ्ट वाइज टाइप करके अपना स्किल टेस्ट का तैयारी करें फ्रेंड्स। यही जो है लर्नेड कन्वेनर कमेटी के द्वारा जो है एक नोटिस आज जारी किया गया है। तो मुझे लगता है कि सभी जो कैंडिडेट जो कोर्ट रीडर का है, उनका इंतज़ार ख़त्म हो गया है, क्योंकि अब उनका जल्द ही स्किल टेस्ट होने वाला है, जल्द ही रिजल्ट आने वाला है। तो जहाँ तक स्टोनो और कोर्ट रीडर का बात है फ्रेंड्स, ये दोनों इस दोनों पोस्ट के लिए जो है लर्नेड कन्वेनर कमेटी के द्वारा पूरा जोर शोर से प्रोसेस के साथ जो है रिक्रूटमेंट प्रोसेस को आगे बढ़ाया जा रहा है, ताकि आप लोग को 2 स्टेनोग्राफर कोर्ट रीडर को बहुत जल्द ही ज्वाइन जो है करा दिया जाएगा फ्रेंड्स। बहुत प्रोसेस बहुत फास्ट चल रहा है लर्नेड कन्वेनर कमेटी के द्वारा। और तो फ्रेंड्स, आप अपना लेवल, अपने जो तैयारी का लेवल, स्किल टेस्ट का तैयारी का लेवल है, वो अच्छे रखें, क्योंकि फिर आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगा नहीं। अभी ज़्यादा आपके पास अब टाइम नहीं है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अच्छे से तैयारी करें, ज़्यादा से ज़्यादा स्किल टेस्ट पे अभी आप ध्यान दें, क्योंकि आपका एग्ज़ाम का वैसे तो आपका नोटिस जो जारी किया गया इसमें डेट तो फिर मेंशन कर दिया गया है, लेकिन आपको जल्द ही आपका एग्ज़ाम जो है रिटर्न टेस्ट का जो है रिजल्ट भी दे दिया जाएगा। तो इसलिए जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे वो स्किल टेस्ट के लिए अभी से ही प्रिपरेशन करके रखें, ताकि आपको नेक्स्ट लेवल जो एग्जामिनेशन स्किल टेस्ट में आपको कोई प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। फ्रेंड्स, मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जो भी कैंडिडेट स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम में क्वालिफाइड किए हैं, वो मेरे चैनल प्रीतम शॉर्ट एंड लर्निंग को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको लीगल ओनली 100% लीगल जो है डिक्टेशन डेली मैं प्रोवाइड करूंगा, चाहे वो हिंदी में हो या इंग्लिश में। इसलिए जो भी कैंडिडेट जो स्टेनोग्राफर का स्किल टेस्ट का तैयारी करना चाहते हैं, अभी आपके पास 1 वीक का टाइम एटलीस्ट है, तो आप जो है बहुत ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस करें। तो मैं कल से जो है आप लोग को लीगल डिक्टेशन प्रोवाइड करूंगा, वो हिंदी का भी प्रोवाइड करूंगा और इंग्लिश का भी प्रोवाइड करूंगा। या जो भी स्टूडेंट जो है कैंडिडेट दोनों बाइलिंगुअल भी तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। इसलिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिए, ताकि आपको न्यू शॉर्ट एंड डिक्टेशन हिंदी इंग्लिश दोनों मिल सके और न्यू इन्फॉर्मेशन सिविल कोड से रिलेटेड जो है मिल सके। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर करेंगे, ताकि आपको फिर से न्यू इन्फॉर्मेशन मैं दे सकूँ। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।